जय श्री राम दोस्तों। तो अपना आहूजा SSB 120P एम्पलीफायर है। तो इसमें नो साउंड की प्रॉब्लम थी। इसके अंदर किसी भी तरह का बिल्कुल भी साउंड नहीं था, ना ही कोई हमिंग वगैरह बिल्कुल भी नहीं थी। बिल्कुल साइलेंट मोड पर था ये मानिए। तो इसको हमने ठीक कर लिया दोस्तों, और आपको मैं बताने वाला हूँ इसके अंदर क्या कमी थी और किस तरह से मैंने इसको ढूंढा और ठीक किया। यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर अंदर से कुछ इस तरह से इसमें ड्राइवर बोर्ड लगा है। यहाँ पर माइक BT बोर्ड लगा है, डबल ट्रांसफार्मर है, मेन ट्रांसफार्मर, आउट ट्रांसफार्मर। इन चीज़ों की तो आपको दोस्तों जानकारी होगी। मैं आपको बताता हूँ कि इसमें प्रॉब्लम क्या थी। इसके अंदर साउंड नहीं था, बिल्कुल भी चल रहा था, सब कुछ ओके था, लेकिन साउंड नहीं आ रहा था। तो सबसे पहले मैंने जो है दोस्तों यहाँ पर इसके BT कार्ड को चेक किया कि इसका BT कार्ड में प्रॉब्लम तो नहीं है। तो BT कार्ड बिल्कुल सही निकला। फिर जो कनेक्टर है यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये माइक USB ऑक्स, इस कनेक्टर को चेक किया, ये भी सही था। यहाँ तक हमारी कोई प्रॉब्लम नहीं थी। फिर मैंने इस बोर्ड को खोला तो यहाँ पर, एक मिनट दोस्तों मैं इसको बंद कर देता हूँ। तो यहाँ पर दोस्तों इस बोर्ड के अंदर, हमारे BT बोर्ड के अंदर जो माइक बोर्ड है हमारा, इसके अंदर वोल्टेज नहीं बन रहे थे। ओनली केवल 1.5 से 2 वोल्टेज ही आ रहा था। तो इससे हमारा ये ऑपरेट नहीं होता। जो ट्रांजिस्टर है इसमें, इनको 15 से 20 वोल्टेज चाहिए, तब जाकर ये सही से वर्क करता है। तो इसको ऑपरेट करने के लिए यहाँ से वोल्टेज आता है हमारे ड्राइवर बोर्ड से। तो हमारे जो ड्राइवर बोर्ड में ही प्रॉब्लम थी, तो इसको हमने रिपेयर कर लिया है दोस्तों। आपको बताने वाला हूँ मैं क्या कमी थी इसके अंदर। इसके अंदर वोल्टेज नहीं जा रहे थे। तो सबसे पहले मैंने इसके जो यहाँ पर एक डायोड यहाँ लगा है और एक डायोड ऊपर लगा है, दोनों ही डायोड चेक किए, ये डायोड ख़राब तो नहीं। तो दोनों ही डायोड हमारे सही निकले। फिर मैंने ये ट्रांजिस्टर और ये तीनों ट्रांजिस्टर सभी के सभी चेक किए। आप इनका नंबर दे सकते हैं दोस्तों, 2N6292। तीनों ही ट्रांजिस्टर इसी नंबर के हैं। तो ये तीनों ट्रांजिस्टर सही निकले मल्टीमीटर से चेक करने पर। तो उसके बाद हमारा आगे हमने ये डायोड चेक किया जो हमारा लगा हुआ है। तो दोस्तों ये डायोड भी हमारा ख़राब निकला यहाँ पर। तो इस डायोड को मैंने ओपन कर दिया है यहाँ से, और इसके पास लगा है यहाँ पर BD 139। तो दोस्तों हमारा ये ट्रांजिस्टर शॉर्ट था, जिसकी वजह से हमारे यहाँ पर वोल्टेज नहीं बन पा रहे थे। तो मैंने इस ट्रांजिस्टर को चेंज किया, आपको दिखा सकता हूँ मैं। यहाँ पर BD 139, यहाँ देखिए BD 139। तो ये अपना ट्रांजिस्टर ख़राब निकला, और इसको चेंज करने के बाद यहाँ पर बिल्कुल ओके हो गया है और कोई प्रॉब्लम नहीं है। सेट के अंदर आवाज़ आ गई है। तो अगर आपका भी इसी तरह से कोई प्रॉब्लम आती है एम्पलीफायर में, तो आप भी ठीक कर सकते हैं। इन चीज़ों को गौर कर लेना है। वोल्टेज बनना है यानी प्रॉपर दोनों ही बोर्ड में, ठीक है। सप्लाई चेक कर लेनी है, अपने ट्रांजिस्टर पर वोल्टेज जा रहे हैं सही से नहीं, अपने वायर तो कोई टूटी नहीं है। इन चीज़ों को सभी को चेक करना है, तो आपका एम्पलीफायर ठीक हो जाएगा। जय हिंद।